और आलमी बैंक माहौलियाती बहाली के 5 साला मंसूबे के लिए पाकिस्तान को $188 मिलियन की इमदाद फराहम करेगा। इस हवाले से आलमी बैंक और वफाकी वजारत मौसमियाती तब्दीली के दरमियान एक मुआहिदे पर दस्तखत की तकरीब इस्लामाबाद में हुई। ये इमदादी रकम मुल्क में मौसमी पेशगोइयों के निज़ाम को बेहतर बनाने और मौसमियाती तबाहकारियों के मनफी माशी और समाजी असरात की रोकथाम के लिए खर्च की जाएगी। इस मौके पर मुशीर माहौलियाती तब्दीली मलिक अमीन असलम ने कहा कि आलमी हिद्दत के बायस रोनुमा होने वाली मौसमियाती तबाहकारियों पर काबू पाने के लिए बेहतर और मौसर मनसूबाबंदी नागुज़ीर है।